सामने वन शोन एंटीरियर, इसका मतलब आपके वन थंब एंटीरियर, ठीक है, गुड। सो वन थंब पोस्टीरियर, पोस्टीरियर जैसे। सो नाउ यू अंडरस्टैंड एंड वन शोन इज लैटरल, तो जस्ट अप्लाई वन शोन इज लैटरल, कंटीरियर टू ईयर वन शोन इज लैटरल, राइट। So now you are treating to the pineal gland also, and also you are treating to the central nervous system also. So this is the tranquilizing point, but generally if you apply, these are the only the 5 points you apply, most of the brain diseases you are treating, you understand, you doesn't know what kind of the brain disease, but generally, of course, when I am telling you, it's not that without blindly you just apply, however, this to be applied gently, and then with understand about the pathology, after that we should apply. But however, without knowing also the person having the headache or the sleeping difficulty, in this condition certainly you can use. However, there is a problem with the Mooladhara Chakra or the internal related problem of the anal region, even that condition also can be treatable. The person who have the heaviness on the head region, who don't have the, you know, hotness is excessiveness, always the person have anger and irritation, and the person is very excessive fire is there, in that condition also, when the person is a hypersensitive or the hyperactive or the autistic child, even that condition also can be used by activating this point. So now we'll come down to the another most important point in generally we wanted to say is in-town point. Extra one point. So the point is located midway between the two eyebrows on the glabellar region. Hold the pinch the skin on the, you know, with the two thumb and then index finger, and then insert the needle from the top. So in fact this is done on the superior arch of the nose, but this always is good since he applied horizontal direction towards the nose, so therefore all the nose related conditions can be treatable. But of course when we wanted to, I told you, when we wanted to connect to the UB2 point, eye point, you just take in the slightly upward direction and then insert the needle towards the UB2. So this is UB2. Again we wanted to use the another needle, so from the center point is in term point, from there in term you just come in. Please try everyone and you just insert the needle in this direction. Yes. Hold the pinch the skin. Good. Except you just connect from here. Yes. Now you just connect to here. You need to. Good. Hold the needle on the neck region. You are holding to the crown, but better you connect, you hold the needle on the neck. Neck region of the needle. So still that can go deep. Yeah, this is the way. Center point we connected to. Now two needles connected to three points together, right? So in this way we can manipulate through to this needle method called as a through needling method. यानी ये दो बिंदुओं को एक point से connect करना, तीन बिंदुओं को एक needle से connect करना, चार बिंदुओं को एक needle से connect करना, पांच points को एक needle से connect करना. तो फिर इस तरीके से हम लोग यहाँ पे कुछ बिंदुओं होते हैं stomach meridian पे, हम लोग सात needles भी, सात acupuncture points एक needles में भी connect कर सकते हैं, लेकिन that's not so easy, but just as a, that's called as a through-to-through technique, right? ये हो गया, जितना क्या क्या indications में होता है, क्या indication में हम treat कर सकते हैं, क्या indication में होता है, all related to the eye and nose related diseases. उसके साथ दूसरा क्या condition है, तो अभी ये मैंने बता दिया है चीज़ तो, लेकिन अभी आपको लोग ले मैन अगर इस चीज़ को प्रैक्टिस करना है तो फिर इन टर्म पॉइंट तो ये हैं, इस बिंदु को मिडवे बिटवीन द टू आईब्रोज क्लॉकवाइज, ऐसा ऐसा नहीं करना और सर भी हिले और पॉइंट लोकेशन भी प्रॉपर ना हो, जस्ट आपने आपका एक फोकस होना चाहिए कि हाँ इस बिंदु है, इसको आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन प्यार से इसको मसाज कीजिए, विच वी कॉल्ड एज ए नीडिंग थेरेपी और रितुइना थेरेपी. तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन एक्टिवेट कीजिए, फिर उस चीज़ को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक्टिवेट कीजिए. आप इमेजिन कीजिए कि यू आर एक्टिवेटिंग टू वन ग्लैंड दैट इज व्हिच इज लोकेटेड ऑन द ब्रेन, तो उस ग्लैंड को मैंने एक्टिवेट कर रही हूँ,
कर रहा हूँ, यानी सेल्फ आप लोग जो भी कर रहे हो विथ इमेजिनेशन, अगर क्लोज करके इस बिंदु को एक्टिवेट करेंगे आंख बंद करके, ये बहुत ही लाभ होगा। जिन लोगों को नींद नहीं आती है, स्पेशली दिस द इंसोमिया पॉइंट, और बच्चों के लिए जो लोग याददाश्त नहीं होते यानी भूल जाते हैं, बड़े हो या बच्चे हो, तो दोनों के लिए इस बिंदु को एक्टिवेट कर सकते हैं। और तीसरा, जितना भी नोज ब्लॉक हो जाता है रात में, ऐसे कंडीशन में भी इस बिंदु को एक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक है। तो दूसरा हमने देखा था नोज रिलेटेड जो पॉइंट्स होते हैं, इस पॉइंट्स को, इसको हमने, आप थोड़ा मुस्कुराइए, आप देखिए कि जो दिस ग्रूव कॉल्ड एज ए मेंटो लैबियल ग्रूव, इस ग्रूव का नाम मेंटो लैबियल ग्रूव, इस ग्रूव में आपको एक बिंदु मिलता है, अलनासी बोलते हैं, इस पॉट को हम कहते हैं अलनासी, राइट। अगर लैटरल पॉट ऑफ द अलनासी ऑन द मेंटो लैबियल ग्रूव, सो दैट पॉइंट इज कॉल्ड एज ए इंसियाम, इंसियाम आप लगाइए, तो यू जस्ट अप्लाई इंसियाम, दैट इज लार्ज इंटेस्टाइन 20, यस। नाउ वी अप्लाइड इज द लास्ट पॉइंट, तो आप लगाइए जो पॉइंट है स्पेशली ऑन द ग्रू के ऊपर, ऑन द ब्रिज ऑफ द नोज, तो यहाँ पे आप लगाइए नोज के ऊपर, एग्जैक्टली हियर, यू नीड नॉट टू होल्ड, यहाँ आप लगाइए ऊपर, अभी यहाँ पे एग्जैक्टली, हाँ यहाँ पे आप देख सकते हो, यू पैल्पेट देयर इज अ नाव, वो एक हल्का सा एक नाव है, बिसाइड ऑफ द नाव दैट पॉइंट इज लोकेटेड, इफ यू हैव सम डाउट आप पैल्पेट करो, टच करो, वहाँ पे अगर आपको नाव या आर्टरी या वेजल आपको पॉपअप हो रही है, यानी फ्लो हो रही है, तो वहाँ पे हम लोग डैमेज नहीं करना है, तो उसके आसपास में लगाना है। तो फिर ये हो गया आपको नोस एनीथिंग रिलेटेड, जिस तरीके से नोस हीलियो, नोस हीलियो मतलब ये इंसियाम, इंसियाम का मतलब है फ्रैग्रेंस ऑफ द नोस, यानी जितना स्मेल नहीं आ रहा है उस स्मेल को वापस लाने के लिए 1, 2, 3, 4, 5, यानी 5 बिंदु आप लगा सकते हो द होल फैक्टरी बल्ब के लिए, आप टेम्परल रीजन में भी कर सकते हो, बट हाउएवर यू फोकस ओनली दिस, दिस ऑलवेज इज गुड टू ट्रीट फॉर ऑल द नेसल यू नो रिलेटेड डिजीज। अगर मैंने एक बिंदु कहा था, अंदर एक पॉइंट है, उस पॉइंट है आपके लिए मालूम है नहीं, तो जब इसको लगा दो हो गया, तो अंदर से आप लगा सकते हो, अगर वो पॉलिप्स हैं तो उसको हम ट्रीट नहीं करना है, पॉलिप्स है तो फिर अगर हमने उसको, वो बहुत ही वैस्कुलर होता है, अगर आप उसको टच करेंगे तो ब्लीड होने के चांसेस होते हैं, अंदर पॉलिप्स होता है ना, उसको टच नहीं करना है, इवन मैं किया हूँ, लेकिन इट्स नॉट रिकमेंडेड टू डू। देखो अंदर लगाते हैं रेम 20 यानी डी ओ 16 लगाते हैं, आप रोना नहीं, ये मुस्कुरा रहे हैं अंदर से, जिसकी वजह से आपको आ रहा है, ठीक है, अगर वो आ गया तो समझो वो सक्सेस है, ठीक है। रेम 22 है, ये आदम साफिल है, ये हायाइड बोन है, ये आदम साफिल के इसके बीच में ये पॉइंट है रेम 23, ठीक है, दिस ऑल्सो गुड टू ट्रीट फॉर ऑल दी टंग रिलेटेड। अभी दूसरा बिंदु हमने कहा, तो ये जो हायाइड बोन है, हायाइड बोन और एक चिन के बीच में ऊपर दर्शकार्ड एज ए शंग यांचुआन, तो ये ऊपर का पॉइंट है, और यहाँ पे दो वन चुन लैटरल दो पॉइंट्स होते हैं, ये पूरा आपको टंग को कनेक्ट करने वाले जो हाइपोग्लासल नाव है और दूसरा की और ग्लासोफैरिंजियल नाव है, दोनों को कनेक्ट करने वाले पॉइंट्स ये होते हैं। तो और मैंने जिन जिन यू ये कहा, तो फिर उस बिंदु को अगर आप ऊपर खोलो, टंग को रोल कीजिए, टंग को रोल कीजिए, अंदर मुंह खोलो, पहले अंदर कुछ पोस्ट देते हैं तो बहुत बड़ा मुंह खोलते हैं आप, रोल करो अभी, हाँ रोल कर दिया इन्होंने। यू कैन सी द ब्लू कलर बीन्स, द बीन्स कॉल्ड एज सबलिंगुअल बीन्स होते हैं, तो उसके जिन जिन यू ये आपने दोनों साइड में आप ट्रीटमेंट कर सकते हो, तो ये वन चून है, मगर लगा के निकाल दो, लगा के निकाल दो, हाँ साइड आ जाओ, साइड आ जाओ, हाँ दो, दिस इज यू ये स्वल्प डीप हो, देखो हो गुट और यात्रा मार, देखो क्लोज मार, दे मुँह बंद करो, मुँह बंद करो, मुँह बंद करो, बंद करके अपर लिप लोअर लिप नीड टू होल्ड दी नीडल, यस ठीक है, अभी ये हो गया, ठीक है। तो और दूसरा हमने जो कहा जुबान काटो, क्या फाफ्रिका नंबर, ये उन्होंने बड़ी मुश्किल से डन किया है, 1.52 चून है, तो फिर इजिली हो, अगर हम लोग इसे निकाल के लगा के चले जाते हैं तो फिर कभी कभी वो अंदर भी लेके चले जाएगा, ठीक है।
तो दूसरा पॉइंट है जैसा कि जैसे टोक्यो पॉइंट रहा कितने चोन से छः वन टू टू चोन फोर चोन और थ्री चोन थ्री थ्री आप रहा कि थ्री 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 टोटली नाइन. सो यहाँ पे थ्री चोन बिलो एट द सेंटर ऑफ द नेवर ये हो गया यहाँ से थ्री चोन लैटरल फिर यहाँ पे थ्री चोन लैटरल ट्रायंगल पे ये दो पॉइंट्स हो गए आपको ऑल द पेल्विक रिलेटेड इश्यूज. Is it okay to apply the handles? Okay, we just apply it then. Yes. We just apply the handles. Yes. Please make a handle, right? Sir, maximum 1 can apply it separately, yes sir? 1 we can apply, but make sure that border is in. Yeah. Take a run 3, you just apply. 3 chun. What is it like for you? That should go for the deep. That should go for the deep. Good. Yeah. So this is called as a 3-3 chon lateral. This is the most crucial point to treat for the various conditions. So abhi itna sara humne dekha aur chest mein koi point miss kiya nahi. Nahi sir, iska to nahi kar rahe na. Haan, neck mein kar rahe. Neck mein kiya. Ab thoda baith jaiye. Sir, extra point. Extra 4 point. Now we are talking about the cervical related issues. What we do now, especially we try to find out the C7 policy, C7 and D1, it is DU14. We are okay, C7 bone hai, iske niche DU14 hai, right? Ye DU14 se aapko kitne chon? 1 chon lateral. ठीक है यहाँ से आपको 3 chon and then 1 chon lateral ये point bilateral ही होगा आप बताइए bilateral. So what are the major indication? So this one. So especially this point is always is good to treat for the majorly two indications you keep it in your mind. One is related to the respiratory distress or asthma related condition. The second condition could use local point having the local effect. Where the C3, C4, C5 having the compression, even that condition also can be treatable. But this point is located on the trapezius muscles. Therefore, the upper trapezius, anything having the compression, so that condition also can be treatable to relax the neck stiffness condition.